दोस्तों, सर्दियों के इस मौसम में यदि बच्चों को सर्दी खांसी हो रही है और आप उसको कोई दवाई नहीं देना चाहते हैं, तो एक आसान सा घरेलू उपाय मैं आपको बताता हूँ। आप रोज रात को सोते समय बच्चे को दूध में हल्की सी हल्दी को, चुटकी मात्रा में हल्दी को डालकर अच्छे से गर्म कीजिए और दूध को जब कुनकुना हो जाए तो उसको आप बच्चे को पिलाइए। इससे आपके बच्चे की सर्दी खांसी में तुरंत आराम होता है। या फिर आप हल्दी, यदि बच्चे का टेस्ट हल्दी का पसंद नहीं है तो आप हल्दी की जगह अदरक डाल सकते हैं। अदरक भी थोड़ा सा आप जब डालेंगे किसकर और बच्चे को वो वाला दूध देंगे तो आप देखेंगे कि आपको दवाई देने की जरूरत नहीं पड़ेगी और बच्चे की सर्दी खांसी में तुरंत फायदा होगा। जय आयुर्वेद।